तो दोस्तों, आज जब मैं अपने काले घोड़े को लेकर स्कूल की तरफ से जा रहा था, तभी एक लैम्बोर्गिनी कार वाला मुझसे कहता है कि अगर तुम मेरी कार को टोचन में हरा दोगे तो मैं अपनी लैम्बोर्गिनी तुम्हें दे दूंगा। तो मैं भी चैलेंज एक्सेप्ट कर लेता हूं। तो दोस्तों, टोचन लगाने से पहले जो भी निशु भाई को दिल से चाहता है वो वीडियो को लाइक करे और कमेंट में ये वाला इमोजी कमेंट करे और टोचन शुरू होती है। और यह क्या, हमारी कार तो लैम्बोर्गिनी वाले को खींच नहीं पा रही थी। तभी मुझे निशु भाई की बताई हुई ट्रिक याद आती है और हम इस मुकाबले को जीत लिए और लैम्बोर्गिनी को लेकर चले जाते हैं। और आपको भी निशु भाई की बताई हुई ट्रिक जानना है